जो किसान भाई गेहूं की फसल लेने के बाद खेत में मूंग, उड़द या ढैंचा की फसल नहीं लगाए हैं, वो किसान भाई अपने खेतों में गहरी जुताई ज़रूर करें। इससे मिट्टी के अंदर कीट, वायरस, बैक्टीरिया के जो अवशेष होते हैं, जो रोग फैलाते हैं हमारी फसलों में, वो एकदम ख़त्म हो जाते हैं और मिट्टी की जो संरचना है उसमें सुधार होता है और मिट्टी की जल धारण क्षमता बढ़ती है और जो खरपतवारों के बीज हैं वो भी नष्ट हो जाते हैं और आने वाली जो धान की फसल है उसके लिए एक बूस्टर का काम यह जुताई करती है। तो इसलिए किसान भाई जुताई ज़रूर करें।